हेलो, वेलकम टू किज़ारा अ डिफरेंट थिंकिंग। किज़ारा आपके लिए लेकर आता है 100% आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स जो कि आपके अपने ही लाइफस्टाइल से इंस्पायर्ड हैं। हमारी बिगड़ती जीवन शैली और खान पान के कारण हमारा शरीर कई बीमारियों का घर बन गया है या बनता जा रहा है। इन्हीं बीमारियों में से एक है एलर्जी की बीमारी। आजकल हर उम्र वाला वर्ग किसी न किसी एलर्जी की बीमारी से ग्रस्त है। आजकल की इस बीमारी से छुटकारा दिलाने और बचाव के लिए किज़ारा लेकर आया है आयुर एलर्जी केयर वन। हमारा आयुर एलर्जी केयर वन सर्दी जुकाम को सही करने में, खाने पीने की एलर्जी को दूर करने में, एटॉपिक जिल्द की सूजन को दूर करने में, एलर्जी अस्थमा को सही करने में, तीव्र ग्राहिता को दूर करने में, लाल आंखों की समस्या को सही करने में, खुजलीदार चकत्तों को सही करने में, खुजली सही करने में, छींक आने की समस्या को सही करने में, सांस की तकलीफ के साथ साथ आयुर एलर्जी केयर वन सूजन में भी बहुत अच्छा काम करता है। तो आइए जान लेते हैं आयुर एलर्जी केयर वन के कुछ इंग्रेडिएंट्स के बारे में। गिलॉय गिलॉय एक बहुत ही अच्छा एंटीबायोटिक, एंटीवायरल और एंटी एजिड भी होता है। गिलॉय एलर्जी के लिए प्राकृतिक औषधि के रूप में प्रयोग होती है। यह एक लताया बेल होती है जो कि पेड़ों, दीवारों तथा गमले आदि में लगाने के बाद रस्सी के सहारे आसानी से ऊपर चढ़ जाती है। नीम नीम को आयुर्वेदा में सर्व रोग निवारणी के रूप में माना जाता है। नीम एलर्जी के रोगों में बहुत फायदेमंद होती है। बहुत सारे लोगों में एलर्जी मौसम बदलाव के कारण होती है, जिससे त्वचा पर खुजली, एलर्जी, जलन आदि बीमारियों का सामना करना पड़ता है। हल्दी हल्दी नामक औषधि का इस्तेमाल एलर्जी से संबंधित बीमारियों में किया जाता है। एलर्जी का मुख्य कारण होता है शरीर पर मौजूद बैक्टीरिया, इसीलिए हल्दी में मौजूद एंटीबैक्टीरियल गुण होने वाली एलर्जी को ठीक करने में बहुत मदद करते हैं। तुलसी में एंटीबैक्टीरियल एवं एंटीवायरल गुण होते हैं। तुलसी में हर इन्फेक्शन से लड़ने की ताकत होती है। तुलसी 200 से अधिक बीमारियों में उपयोगी है। किज़ारा आपको बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट्स के साथ साथ बेस्ट क्वालिटी पैकेजिंग भी देता है। हमारे सारे प्रोडक्ट्स 100% आयुर्वेदिक हैं और इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आप हमारे सभी प्रोडक्ट्स खरीदने के लिए हमारे एसोसिएट से संपर्क कर सकते हैं या विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट www.kizara.com। किज़ारा, द बेस्ट सॉल्यूशन ऑफ आयुर्वेदा।